मोर जाएगा पानी में और हाथी जाएगा घर में, बत्तख जाएगा जंगल में। अरे रोहित, तुम पागल हो क्या? देखो मैं बताती हूँ। हाथी जाएगा पानी में और बत्तख जाएगा घर में और ये मोर जाएगा जंगल में। अरे भाभी जी, आपने भी गलत कर दिया। देखिए मैं बताता हूँ, बत्तख जाएगा पानी में और हाथी जाएगा घर में, ये मोर जाएगा जंगल में। अरे तुम लोग पागल हो क्या? देखो मैं बताता हूँ। दोस्तों, अगर आप लोगों को पता है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बत्तख जाएगा पानी में और हाथी जाएगा जंगल में और मोर भी जाएगा जंगल में।